एसआईटी 14 बच्चों की मौत की तहकीकात करेगी। डॉक्टर पकड़ा गया। खांसी का शरबत बनाने वाली कंपनी ने जिनवाड़ा से डॉक्टर प्रवीण सोनी को बच्चों की मौत के सिलसिले में मुबैना तौर पर लापरवाही के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया। मध्य प्रदेश पुलिस ने छिंदवाड़ा में मुश्तबा गुर्दों की खराबी की वजह से 14 बच्चों की मौत की तहकीकात के लिए एक खुसूसी तहकीकाती टीम एसआईटी तश्कील दी है, जिसका ताल्लुक प्रवीण के जहरीले दवा के इस्तेमाल से है। हुकाम ने इतवार को बताया कि बच्चों की मौत के सिलसिले में छिंदवाड़ा के मुबैना तौर पर लापरवाही बरतने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया, जबकि कोल्ड्रफ यानी कि खांसी का शरबत बनाने वाली कंपनी के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। इतवार को आखिरी मकतूल की नाश को पोस्टमार्टम के लिए निकाला गया तो एमपी हुकूमत ने कोल्ड्रफ खांसी के शरबत की फ़रोख्त पर पाबंदी लगा दी।